वंस अगेन वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू डियर स्टूडेंट्स। आई होप यू ऑल आर फिट एंड फाइन एट योर होम। ओके, सो इन प्रीवियस पीरियड वी हैव टॉक्ड अबाउट द स्टोरी ऑफ लेजी जैक। सो डियर स्टूडेंट्स, इन प्रीवियस पीरियड वी हैव टॉक्ड अबाउट दैट जैक वॉज लिविंग विथ हिज मदर एंड हिज मदर यूज टू वर्क ऑफ स्टीचिंग for the neighbors and they were very poor, okay, and this boy Jack was doing nothing and that's why his mother was very much worried about him and she scolded him that if he's not going to do any work then she's made him out of the house, okay। एंड देन वी फाउंड दैट, जब हमने पढ़े और हमने देखा कि फिर एक दिन वो फार्मर के पास में गया, ओके, और उसने फार्मर ने उसको काम के बदले में एक सिक्का दिया और सिक्का उसने पानी में गिरा दिया। एंड देन मदर अगेन वेरी मच शाउटेड ऑन हिम, एंग्री विथ हिम, एंड कि बताया कि ऐसी चीज़ें छोटी चीज़ें जेब में लानी होती हैं। एंड देन नेक्स्ट डे ही वेन विद द काउ हर्ड एंड वेन एज ए लेबर एज ए सैलरी, उसका मेहनताना जब काउ हर्ड काउ बॉय ने दिया अ मिल्क अ जग ऑफ मिल्क, देन दिस बॉय दिस जैक बॉय विदाउट थिंकिंग टू मच एज द मदर हैज गिवन हिम इंस्ट्रक्शंस, उसने वो जग ऑफ मिल्क अपने जेब में डाल दिया। और जग ऑफ मिल्क जब आप अपने जेब में डालोगे और घर के लिए निकल पड़ा तो आप सोच सकते हो कि क्या हुआ होगा। सो दिस टाइप ऑफ हैपनिंग अगेन मदर वॉज वेरी मच एंग्री विथ हिम। And then what happened next? Let's see, dear students. So please open your English textbook. So what happened next? Let's see. So dear students, as we know, when he was bringing a jug of milk in, he had brought a jug of milk, putting it into his pocket. So again, mother was very much angry with him and said, she said, you silly boy, said his mother, you should have carried it carefully on your head. ऐसी चीज़ों को अपने अपने सर पर लाना चाहिए। And again, then what happened? Let's see from page number 24. Then came another morning and another job for Jack. और एक फिर नेक्स्ट दिन दूसरी जॉब जैक को लगी। This time the farmer he worked for gave him some cream cheese. Okay. Then yes, he put it on his head. और जैसा कि मम्मी ने कहा था, माँ ने कहा था कि चीज़ों को सर पे लाना, और उसने वैसे ही किया। उस क्रीम चीज़ को उसने अपने सर पर रखा। अब आप सोच सकते हैं कि क्रीम चीज़ क्या हुआ होगा धूप के कारण। It got mixed up with his hair. It melted and ran down his cheeks. वो पूरा पिघल गया। Melted means पिघलना। And ran down his cheeks. उसके चेहरे पर से गालों पर से नीचे उतर गया। His mother said, oh Jack, what am I going to do with you? You should have carried it in your hands. Oh, and mother was now very much worried. And she was thinking, oh my God, what type of boy he is. Oh Jack, what am I going to do with you? मैं तुम्हारे साथ में क्या करूँ और कैसे समझाऊँ? मम्मी परेशान हो गई थी। You should have carried it in your hands. So you should have carried it in your hands means ऐसी चीज़ों को तुमने अपने हाथ से लाना चाहिए, पकड़ कर लाना चाहिए। ओके, और जैक nodded एंड देन what happened? Let's see. Then Jack worked for a baker. Do you know the meaning of baker, dear students? Yes, a person who bakes the cookies and breads. Okay, all right, sweets. Yes, baker. Okay, so the baker didn't get much money for the bread he baked, or so he said. Okay, so जैसा कि उसने कहा था कि baker didn't get much money, उसके पास में ज़्यादा money होते नहीं थे, उससे bread से ज़्यादा कमाई नहीं होती थी, जैसा कि उसने उसको बताया था। So maybe he knew Jack was not too clever. या ऐसा भी हो सकता था कि उसको पता था कि जैक ज़्यादा होशियार नहीं है और बुद्धू है, आलसी है, तो इसे ज़्यादा समझ नहीं होगी। एंड दैट्स वाई उसने उसको पैसे के बदले क्या दिया? लेट्स सी, उसने उसको उल्लू बनाया। लेट्स सी,
Anyway, he only gave Jack a large cat, and when the Jack worked for a whole day, instead of giving some breads and money to him or coins to him, he gave only Jack a large cat, एक बड़ी बिल्ली उसको दिया. Okay, then what happened? Jack remembered his mother's words and carried it in his hands. और तभी Jack को अपने माँ से कहे माँ ने कहे हुए words ध्यान में आ गए. Remembered. Okay, he recalled his mother's words and carried it in his hands. क्योंकि मम्मी ने last time कहा था कि ऐसी चीज़ों को तुमने अपने हाथ में लाना चाहिए. The cat scratched Jack on his hands and face and ran off. और as soon as he kept the big large cat in his hand, the cat scratched Jack. Scratch करना means टू रब विथ नेल्स एंड क्लॉज, अपने पंजों से अपने नाखूनों से उसके चेहरे पर हाथ मारने लगी. ऑन हिज हैंड्स एंड फेस एंड रैन ऑफ, और भाग गई. जैक हाउ एम आई गोइंग टू टीच यू हाउ टू डू थिंग्स द राइट वे. और जब उसको घर में आया देखा कि उसके चेहरे पे घाव लगे हुए थे तो मम्मा काफ़ी परेशान हो चुकी थी और कहने लगी, जैक हाउ एम आई गोइंग टू टीच यू हाउ टू डू थिंग्स द राइट वे, किस तरह से मैं तुम्हें समझाऊँ और सिखाऊँ कि किस तरीके से सही चीज़ें करनी होती हैं. सेड हिज मदर, यू शुड हैव टाइड अ स्ट्रिंग अराउंड द कैट्स नेक एंड ब्रॉट इट होम, इट वुड हैव केप्ट द रैट्स अवे. यू शुड हैव, व्हाट डिड द मदर से, यू शुड हैव टाइड अ स्ट्रिंग, यू नो टाइड अ स्ट्रिंग मीन्स एक रस्सी बांधनी चाहिए. ओके, अराउंड द कैट्स नेक, बिल्ली के गले में. ओके, बिल्ली के गले में तुमने क्या करना चाहिए था, एक स्ट्रिंग रस्सी बांधना चाहिए था. एंड ब्रॉट इट होम, इट वुड हैव केप्ट द रैट्स अवे, शायद ये कैप रैट्स को घर से दूर भगाने में मदद करती. ओके, एंड द पुअर जैक सेड, यस मदर, सेड जैक, आई विल रिमेंबर दैट नेक्स्ट टाइम. ओके, सो ही सेड, यस मदर, आई विल रिमेंबर दैट नेक्स्ट टाइम. And then what happened next time? Let's see, dear students. Then Jack got some work at the butcher's shop. So, dear student, then he went for the work at the butcher's shop. Now, what is butcher? Butcher is a person who sells meat and flesh. Okay? Butcher is a person who sells meat and flesh. Now, the butcher gave him a big piece of meat. अब बूचर ने जब शाम हुई तो उसको क्या दिया, ही गेव हिम अ बिग पीस ऑफ मीट, एक मांस का बड़ा टुकड़ा दिया क्योंकि बूचर उसी का काम करता था. देन व्हाट डिड नाउ द जैक डू. ओके, अब जैक ने क्या किया होगा, आप सोच सकते होंगे, जैसा कि लास्ट टाइम मम्मी ने कहा था. ओके, ऑल राइट, ही टाइड अ स्ट्रिंग अराउंड इट, ही टाइड a string around it and drag it home. So what is the meaning of dragged it home? Drag means pulled. Okay, means usne ghasitte hue laya usko, rassi bandha meat ke tukde ko, piece of meat, and dragged it home. Ghasitte he reached home with the dogs barking and running along behind him. Aur jab wo ghar aa raha tha, while returning he saw that dogs barking and running along behind him, उसके पीछे पीछे उस मांस के टुकड़े के लिए वो दौड़ने लगे. Jack, Jack, said his poor mother, और तभी उसके पीछे पीछे डॉग्स थे ही. ओके, सो Jack, Jack, said his mother, what am I going to do with you? You should have kept the meat on your shoulders. ओ Jack, मैं तुम्हें कैसे बताऊँ, कैसे समझाऊँ कि किस तरह से काम करना चाहिए, तुम्हें इस तरह की चीज़ें, तुमने ये मांस का टुकड़ा अपने शोल्डर पे कंधों पर लाना चाहिए था, ऐसे नहीं कि घसीटते घसीटते ला रहे हो रस्सी के साथ में. ओके, सो दिस टाइम आल्सो द जैक फेल. ओके, एंड देन व्हाट हैपन द नेक्स्ट टाइम अगेन विद द जैक, लेट्स डियर स्टूडेंट्स लेट्स सी. ओके, सो बी अटेंटिव एंड एंजॉय द स्टोरी. द नेक्स्ट डे जैक गॉट अ डोंकी फॉर द वर्क ही डिड फॉर अ वॉशरमैन. एंड नेक्स्ट डे For whom did he work? For a washerman. Washerman is a person who colors and washes the clothes. Okay, and colors the clothes. Okay, so the next day Jack got a donkey for the work he did for a washerman.
बाय नाउ यू मस्ट नो व्हाट जैक डिड. अब इस बार क्या हुआ होगा आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि उस वॉशरमैन ने जैक को अपना डोंकी दिया था. एंड एज द मदर हैज़ गिवन इंस्ट्रक्शंस, कि सच टाइप लास्ट इंस्ट्रक्शन वॉज दैट यू शुड हैव टू कीप सच थिंग्स ऑन योर शोल्डर्स. सो व्हाट हैड हैपन्ड यू मस्ट नो. ओके यू गेस इट, क्या हुआ होगा. यस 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 ही पुट द डोंकी ऑन हिज शोल्डर्स एंड विद ग्रेट डिफिकल्टी. अब डोंकी को कंधे पे उठाना कोई सादी तो बात है ही नहीं. ओके इट नीड्स अ ग्रेट एफर्ट्स एंड स्ट्रेंथ. सो एंड विद ग्रेट डिफिकल्टी, काफ़ी समस्या के बाद ही स्टार्टेड वॉकिंग होम. काफ़ी मुश्किलात से वो डोंकी उसको लात मारने लगा और उसने संभलते संभलते वो घर की तरफ निकला. सडनली ही हर्ड समवन लॉफिंग. जब रास्ते से ही वॉज पासिंग, व्हेन ही वॉज पासिंग फ्रॉम द रोड ही हर्ड समवन इज लॉफिंग. ओके समवन लॉफिंग, उसने किसी के हंसने की आवाज़ सुनी. ही लुक्ड अप एंड सॉ अ ब्यूटिफुल गर्ल सिटिंग एट हर विंडो. उसने देखा कि एक सुंदर ब्यूटिफुल सुंदर लड़की अपने घर के खिड़की में बैठी हुई है. एंड शी वॉज लॉफिंग एट हिम, और वो इस जैक एंड जैक के कंधों पर का गधे को देखकर वो हंस रही थी. दिस वॉज अ गर्ल हु हैड नेवर लव बिफोर. ये वही लड़की थी जो आज तक कभी नहीं हंसी थी. ओके द डॉक्टर्स हैड सेड दैट शी वुड नॉट स्पीक अनटिल समवन मेड अ लव. एंड डॉक्टर ने उसके लिए कहा था, उस लड़की के लिए, कि ये तब तक नहीं बोल सकती जब तक कोई उसे हंसाता नहीं. एंड शी वॉज डीप एंड डम, यू नो डीप एंड डम, दोज हु कैन नॉट लिसन एंड स्पीक. यस यस सो शी वॉज डीप एंड डम. दिस गर्ल ब्यूटिफुल गर्ल वॉज डीप एंड डम व्हेन हर पेरेंट्स सॉ हर लॉपिंग. और तब जब वो खिड़की में थी और जब उसने जैक को देखा और वो हंसने लगी. व्हेन हर पेरेंट्स सॉ हर लॉपिंग दे वर सो हैप्पी. जब उसके मम्मी पापा ने देखा कि हमारी बच्ची कई सालों के बाद में आज हंस रही है, तो उसके मम्मी पापा भी काफ़ी खुश हुए. दे वर रिच पीपल, और वे काफ़ी अमीर लोग थे. दे वेंट आउट एंड स्टॉप जैक, वे तुरंत बाहर गए और उन्होंने जैक को रुकाया और बुलाया. एंड सेड हु आर यू यंग मैन, सेड द गर्ल्स फादर. उस लड़की के पापा ने पूछा, पिताजी ने पूछा कि हु आर यू यंग मैन, हे नौजवान तुम कौन हो. आई एम लेजी जैक, उसने कहा कि मैं लेजी जैक हूँ, क्योंकि उसे लोग सभी लेजी जैक ही कहा करते थे. सो आई एम लेजी जैक, सेड जैक. आई एम ट्राइंग नॉट टू बी लेजी, आई वर्क एवरी डे नाउ. और उस अपने आप ही कहने लगा कि मैं बिल्कुल लेजी नहीं हूँ और मैं हर दिन काम करता हूँ, मैं लेजीनेस नहीं करने की कोशिश करता हूँ. ओके एंड नाउ आई वॉन्ट टू बिकम अ गुड बॉय एंड वेरी एक्टिव हार्ड वर्किंग बॉय. So from today you will stay with us, the father said. Okay, from today you will stay with us, आज से तुम हमारे साथ ही रहोगे, said the rich man, उस लड़की के फादर ने कहा जो कि अमीर आदमी थे. You will marry my daughter, तुम मेरे बेटी से शादी कर लो. ओके करोगे. Jack was happy. Now Jack was very much happy. He married the young girl who now couldn't stop talking. So अब उसकी जैक की शादी हो चुकी थी उसी लड़की से, और जो कभी ना बोलने वाली लड़की आज काफ़ी बोलती थी, बहुत ज़्यादा बोलती थी. ओके ही हिज मदर हिज वाइफ एंड हर पेरेंट्स लिव्ड हैप्पीली एवर आफ्टर एंड ही इवन स्टॉप डूइंग सिली थिंग्स नाउ. ओके सो इन दिस वे नाउ ही गॉट मैरिड विद द यंग गर्ल. ओके एंड नाउ शी वॉज टॉकिंग टू मच. Now the Jack's life was very happy with his mother, his wife and the girl's parents. Okay, all they lived together very happily. And now this lazy Jack is now, he is not a lazy Jack. Now he had stopped all silly things and now he became a wise man. Okay, so dear students, I hope you have enjoyed the story. Properly, please listen it, watch it properly, listen it properly and read at your home and try to find out the difficult words meaning. I will provide you the difficult words sheet also separately, okay? So please note down all those words meaning into your notebook. Thank you and have a good day.